गुड मॉर्निंग टू माय डियर स्टूडेंट्स. सो स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस लेक्चर वी हैव सॉ टू टॉपिक्स. दैट वॉज स्टॉपिंग द बैड हैबिट एंड फर्स्ट एड. सो वी हैव सॉ टू टॉपिक, दैट वॉज स्टॉपिंग स्टॉप द बैड हैबिट एंड फर्स्ट एड. सो इन स्टॉप द बैड हैबिट वी हैव सॉ दैट वी शुड नॉट follow or we should not do bad things. We should not watch TV for more than 1 hour. We should not play games on phone for whole day. So various types of bad habits we have discussed. Then in our EVS combined book on page number 59, we have done an activity. In that activity we have put wrong to bad habit and put correct to good habit. So bad habits and good habits we have identified. So first picture was a girl is watching a TV. So watching the TV for 5 hours is wrong and watching the TV for 1 hour is right. Then second picture, boy is playing or busy in a phone. So it was unlimited uses and playing games on mobile phone is wrong. Limited uses and playing on mobile phone is right. Then we have saw the girl was listening music on headphones. Then using the headphones for a long hour with loud music is wrong. Using the headphone for a short while with soft music is right. Then we have saw a video game. Playing video game on weekend is right and playing video game daily is wrong. So we have identified a bad habit and good habit, and for bad habit we have put wrong mark and for good habit we have put correct mark. So this we have saw in stop the bad habit. Then we have saw first aid. In first aid we have saw what all things we require when we are caught in an accident. So we have prepared the first aid kit for our sport day. We have selected the things that we require in that first aid kit. So we have put sticking tape, ointment, band-aid, gas roll, iodine, cotton. So we have put all these things in our first aid kit. So this we have studied in our previous lecture, that was page number 59. Then on page number 60, we have done an activity where we have answered the following question with yes or no. So they have asked us, do you have a first aid box in school? So we have wrote yes. Then should we carry a first aid box to a picnic? We have wrote yes. Then should we keep a first aid box while watching a movie? It's not required. So we have wrote no. Then should we have a first aid box at home? Yes, we have required yes. Then again there was one more activity where they have told read and use the appropriate sign, that is right or wrong. So we have put a right to a right sentence and wrong to a wrong sentence. So first sentence was, I finish everything served in my plate regularly. So we have put correct. Then I don't eat all type of vegetables. So we have put wrong. I exercise regularly. So we have put correct. I always play mobile games at home. It's wrong. I always watch TV at home. It's wrong. I drink plenty of water regularly. It's correct. So we have saw these two topics, that is stop the bad habit and first aid, in our previous lecture. So students, I hope you have understood the previous lecture. Okay students, now students, let's move further. In today's lecture, we are going to see the next two topic, that is cleanliness and body part. So these are the last two topics of play part. तो आज जो हम दो topic, last के दो topic जो देखने वाले वो है cleanliness and my body part. तो ये दो part जो play part है उसके last topic है. So we are going to finish with our play part today. So are you ready to learn these two new topic? Very good. So without wasting your time, kindly remove your EVS combined book page number 60. तो अभी आप अपने EVS combined book का page number 60 खोलो. So we are going to start with a new topic. So students, first we will see the first topic, that is cleanliness, and then we will move to next topic, that is body parts. Now cleanliness. What is mean by cleanliness? Cleanliness यानी साफ सफाई. Cleanliness का मतलब हमारी जो भी घर है, घर के बाजू वाले सराउंडिंग एनवायरमेंट, स्कूल,
जो भी पब्लिक प्राइवेट प्लेस है वो हमें क्लीन रखना चाहिए. वी शुड कीप ऑल थिंग्स क्लीन. अगर हम क्लीन नहीं रखेंगे तो हमें बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा. सो वी शुड कीप आर एनवायरमेंट, आर सराउंडिंग, आर होम, आर क्लासरूम, एवरीथिंग क्लीन. इफ वी विल कीप क्लीन, ऑटोमेटिकली वी वॉन्ट बी फील अनहेल्दी. हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, हमारी लाइफ गुड रहेगी, हमें कोई भी बीमारी डिजीजेस का सामना नहीं करना पड़ेगा. सो वी शुड कीप आ एनवायरमेंट, आ स्कूल, आ हाउस क्लीन एंड नीट. सो दैट्स वॉट क्लीनिनेस. सो नाउ इन योर EVS कंबाइंड बुक ऑन पेज नंबर 60 दे हैव गिवन अ पिक्चर एंड दे हैव एक्सप्लेन इट्स अबाउट. सो वी विल सी इन डिटेल. क्लीनिंग सराउंडिंग हेल्प अस टू लीड अ गुड एंड हेल्दी लाइफ. सो यहाँ पे उन्होंने बोला है अगर हम क्लीनिनेस रखेंगे, सब थिंग क्लीन रखेंगे, हमारा हाउस, हमारा एनवायरमेंट, हमारा सराउंडिंग, हमारा स्कूल, हमारा टॉयलेट्स, एवरीथिंग अगर हम क्लीन रखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली हमारे हेल्थ को इफेक्टफुल रहेगा. कैसे इफेक्टफुल रहेगा? अगर हम क्लीन रखेंगे तो वहाँ पे कोई भी इंसेक्ट्स, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा. और अगर इंसेक्ट्स नहीं होगा तो बीमारी नहीं होगी. अगर हम अनटाइडी रखेंगे, क्लीनिनेस नहीं रखेंगे तो हमें बहुत सारे बीमारियों का सामना करना पड़ेगा, हमें बहुत प्रॉब्लम होगा, हमें वो जो स्मेल है वो सहनना पड़ेगा, बहुत सारे उसके ऊपर इंसेक्ट्स आके बैठेंगे और वही हमारे खाने के ऊपर, तो हमारा लाइफस्टाइल बहुत ही ख़राब हो जाएगा और हमें गुड एंड हेल्दी लाइफ नहीं मिलेगी. सो वी शुड keep our surrounding clean so it help us to lead a good and healthy life. So clean surrounding help us to lead a good and healthy life. Keeping school and house clean is very good habit. जैसे आप अपने house को, घर को clean रखते, the way you keep your house clean, the same way you have to keep your school also clean. जैसे आप अपने घर को clean रखते क्योंकि वो आपका घर है, yes, वहाँ पर आप रहते हो, इसके लिए आप अपने house को clean रखते हो. वैसे ही स्कूल में आप पढ़ने के लिए जाते हो, इसके लिए आपको स्कूल को भी क्लीन रखना है. अगर आप स्कूल को क्लीन नहीं रखोगे तो आपको वही गंदगी में वहाँ पे बैठ के पढ़ाई करना पड़ेगा और आपका पढ़ाई करने का मन बिल्कुल भी नहीं लगेगा. इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आप अपने घरों को क्लीन रखते हो वैसे ही आपको अपने स्कूल को भी क्लीन रखना है. स्कूल में जब क्लासरूम में आप कुछ कचरा या गार्बेज फेंकने जा रहे हो, सो यू शुड थ्रो इट इन डस्टबिन रेदर देन थ्रोइंग इट इन क्लासरूम. यू शुड गो एंड थ्रो इन डस्टबिन. जब भी आप शार्पन करते हो, पेंसिल का शार्पन करने के बाद आपको डेस्क के नीचे नहीं थ्रो करना है, आपको वो जो शार्पन किया है वो जाके डस्टबिन में थ्रो करना है. सो इट्स अ गुड हैबिट अगर आप क्लीनिनेस फॉलो करते हो. इफ़ यू आर कीपिंग क्लीन एंड नीट, सो यू आर फॉलोइंग गुड हैबिट. यू आर गुड चिल्ड्रन, यू आर फॉलोइंग गुड हैबिट. वी शुड नॉट फॉलो बैड हैबिट. कीपिंग स्कूल एंड हाउस क्लीन इज अ वेरी गुड हैबिट. सो यहाँ पे बोला है क्लीनिंग सराउंडिंग हेल्प अस टू लीड अ गुड एंड हेल्दी लाइफ. कीपिंग सराउंडिंग एंड हाउस क्लीन इज अ वेरी गुड हैबिट. नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पे चार पिक्चर्स दिए, फोर पिक्चर्स दिए. इन फर्स्ट पिक्चर वी कैन सी माई स्कूल सराउंडिंग, इन सेकेंड पिक्चर वी कैन सी माई हाउस सराउंडिंग, इन थर्ड पिक्चर वी कैन सी क्लीनिनेस ऑफ टॉयलेट एंड इन फोर्थ पिक्चर वी कैन सी क्लीनिनेस ऑफ हैंड. सो यहाँ पे ये पिक्चर्स दिए, पिक्चर्स में हमें दिख रहा है कि वो हर एक प्लेस को क्लीन कर रहे हैं, नीट क्लीन नीट रख रहे. सो लेट्स डिस्कस वन बाय वन. सो फर्स्ट पिक्चर इज माई स्कूल सराउंडिंग. सो इन माई स्कूल सराउंडिंग यू कैन सी द चिल्ड्रन आर क्लीनिंग दैर स्कूल सराउंडिंग. वहाँ पे जो बच्चे हैं वो अपने स्कूल का सराउंडिंग, जो कचरा जमा हुआ है वो एक साथ इकट्ठा करके साफ कर रहे हैं. सो इन फर्स्ट पिक्चर वी कैन सी द चिल्ड्रन आर क्लीनिंग दैर स्कूल सराउंडिंग. देन इन सेकेंड पिक्चर यू कैन सी द चाइल्ड, वन बॉय एंड गर्ल आर क्लीनिंग दैर हाउस, दे आर कीपिंग बुक्स प्रॉपरली, द बॉय इज ग्रूमिंग द हाउस. सो हियर वी कैन सी द बॉय एंड द गर्ल इज क्लीनिंग दैर हाउस, सो माई हाउस सराउंडिंग. देन इन थर्ड पिक्चर यू कैन सी क्लीनिनेस ऑफ टॉयलेट. आफ्टर यूजिंग अ टॉयलेट वी शुड क्लीन टॉयलेट. जब भी आप टॉयलेट का यूज़ करते हैं तो आपको टॉयलेट क्लीन रखना है, आपको वहाँ पर पानी डाल के साफ करना है, आपको फ्लश करना है, आपको वैसे ही गंदा टॉयलेट नहीं रखना है. सो यू शुड क्लीन टॉयलेट, क्लीनिनेस ऑफ टॉयलेट. देन फोर्थ पिक्चर यू कैन सी क्लीनिनेस ऑफ हैंड. आप जब भी कोई भी काम करते हो, आप अगर घर से बाहर जाके अंदर आ रहे हो
तो आपको अपने हाथ पैर धोना है, आपको हाथ को क्लीन करना है खाना खाने से पहले, और खाना खाने के बाद आपको अपने हैंड्स वॉश करने. सो यू शुड वॉश योर हैंड्स रेगुलरली. नाउ द कोविड पीरियड इज गोइंग ऑन, सो इन कोविड पीरियड इफ यू आर गोइंग आउटसाइड आफ्टर कमिंग एट होम, यू शुड वॉश योर हैंड्स, यू शुड सैनिटाइज योर हैंड्स. सो इट्स अ क्लीनिनेस ऑफ हैंड्स. फ्रॉम दिस फोर पिक्चर वी कैन कम टू नो दैट वी शुड कीप आर सराउंडिंग आर स्कूल क्लीन एंड नीट. नाउ स्टूडेंट्स ऑन पेज नंबर 61 दे हैव गिवन अस एन एक्टिविटी. पेज नंबर 61 पे उन्होंने एक एक्टिविटी दी है, वहाँ पे उन्होंने बोला है स्ट्रिंग द हेल्दी काइट्स इन ग्रीन टू मिस्टर राइट एंड रेस्ट इन मिस्टर रेड टू मिस्टर रॉन्ग. जो ग्रीन वाला है वो ग्रीन वाला जो मैन है वो मिस्टर राइट है, वो सब करेक्ट थिंग्स जो करेक्ट थिंग हमें करना है वो बता रहा है, और जो रेड वाला है मिस्टर रॉन्ग वो हमें गलत ये नहीं करना है, उसको टिकमा करना है. सो लेट्स पुट अ टिकमा. सो फर्स्ट वन, throwing garbage in the bin is a right. हमें कचरा डस्टबिन में डालना है, so you will mark to Mr. Right. Then cutting nails to remove dirt, it's also right. हमें नखून के अंदर जो मड है वो निकालनी चाहिए, so you will put it under Mr. Right. Use soap to clean your body, yes. नहाते समय हमें साबुन का इस्तेमाल करना है, so you will put under Mr. Right. Then brush teeth twice a day. Yes, हमें दिन में दो बार हमारे दांतों को साफ करना है, सो यू विल पुट अंडर मिस्टर राइट. देन पुट फिंगर इन टू द नोज टू रिमूव डर्ट, इट्स बैड हैबिट. तो आपको नाक में अपने हाथ फिंगर्स नहीं डालना है, सो इट्स अ बैड हैबिट, सो यू विल पुट अंडर मिस्टर रॉन्ग. ईट फूड विथ डर्टी हैंड्स, आपको खाने से पहले खाने के बाद हाथ को धोना है, सो इट्स रॉन्ग, तो आप मिस्टर रॉन्ग के नीचे डालने वाली. डू नॉट वॉश योर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर फूड, खाना खाने के बाद और खाना खाने के पहले आपको हाथ नहीं धोना है, इट्स रॉन्ग, सो आप मिस्टर रॉन्ग के नीचे डालने वाले. सो मिस्टर राइट के नीचे कितने कितने आएंगे, थ्रोइंग द गार्बेज इन द बिन, यूजिंग सोप टू क्लीन योर बॉडी, कट नेल्स टू रिमूव डर्ट, ब्रश टीथ ट्वाइस अ डे, एंड मिस्टर रॉन्ग पुट फिंगर्स इन टू द नोज टू रिमूव डर्ट, ईट फूड विथ डर्टी हैंड्स, डू नॉट वॉश योर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर फूड, इट्स मिस्टर रॉन्ग. ओके, now on page number 61 there is other activity given, that is circle the correct words. You have to circle the correct word. Change your underclothes every day every month. So aapka jo underclothes hai wo aapko roz change karna hai, so you will circle every day. So change your underclothes every day, so you will circle every day. Trim or bite your nails every week. Aapko nakhun chaba ke khana hai ki नेल कटर से ट्रिम करना है, तो आपको नेल कटर से ट्रिम करना है, सो यू विल सर्कल ट्रिम. सो ट्रिम योर नेल्स एवरी वीक. थर्ड वन, वॉश योर हैंड्स बिफोर गोइंग टू बेड और आफ्टर यूजिंग द टॉयलेट. आपको अपना हाथ जब भी आप टॉयलेट यूज करते हो तभी आपको धोना है, सो यू विल मार्क आफ्टर यूजिंग द टॉयलेट. वॉश योर हैंड्स आफ्टर यूजिंग द टॉयलेट. वेयर क्लीन डर्टी क्लोथ्स एवरी डे. आपको क्लीन क्लोथ्स पहनना है, डर्टी क्लोथ्स नहीं पहनना है, सो यू विल मार्क क्लीन. So wear clean clothes every day. Throwing garbage in the plate or dustbin. So you should throw garbage in dustbin. आपको जो भी garbage है वो आपको dustbin, जो भी कचरा है वो dustbin में डालना है. So you will circle dustbin. So throw garbage in dustbin. So I will repeat. Change your underclothes every day. Circle every day. Trim your nails every week. Circle trim. Wash your hands after using the toilet. Circle after using the toilet. Wear clean clothes every day. Circle clean. Throw garbage in the dustbin, circle dustbin. Now one more activity is given, that is complete the word of the things used to clean your house. So यहाँ पे आपको words को circle करना है, जो जो things आप house में use करते हो उसको आपको complete करना है. So the first word is dustpan. Dustpan यानी जो broom के साथ कचरा इकट्ठा करने के लिए जो dustpan रहता है उसको हम dustpan कहते हैं. So dust, dust, pan, pan. dust, dust, pan, pen. Second one, broom, broom यानी झाड़ू. So broom, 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 broom. Third one, dusting cloth, जो साफ सफाई करने के लिए जो क्लोथ यूज करते हैं उसको हम डस्टिंग क्लोथ कहते हैं. dusting, डस्टिंग cloth. क्लोथ dusting, डस्टिंग cloth. क्लोथ. Then d1, mop, mop यानी जो घर को साफ सफाई करने के लिए जो मॉप इस्तेमाल करते हैं वो, एम ओ पी मॉप, एम ओ पी मॉप.
So first word is dustpan, D-U-S-T, dust, P-A-N, pan. Second word is broom, B-R-W-M, broom. Third word is dusting cloth, D-U-S-T-I-N-G, dusting, C-L-O-T-H, clothes. Fourth one is mop, M-O-P, mop. Okay, now turn your page. On page number 62, they have given, observe the picture given and write the number of the picture on the garbage bin they belong to. So, यहाँ पे उन्होंने गार्बेज दिया है और यहाँ पे दो डस्टबिन दिए. एक है ग्रीन वाला डस्टबिन इज वेट गार्बेज, जहाँ पे वेट गार्बेज डालना है, और ड्राई वाला गार्बेज यानी सूखा गार्बेज, जहाँ पे सूखा गार्बेज डालना. सो साइड में वहाँ पे हमें गार्बेज दिया है और उनको नंबर्स दिए. तो कौन सा वाला वेट गार्बेज में जाएगा और कौन सा वाला ड्राई गार्बेज में जाएगा, वो हमें सेग्रीगेट करके वो डस्टबिन के अंदर वहाँ पे नंबर्स लिखना है. सो फर्स्ट वन इज एप्पल. एप्पल इज वेट गार्बेज, सो इट विल गो इन ग्रीन वन. So you will put one number. Then second one is glass bottle. So it is dry garbage. It will go in dry garbage. Third one is can. So it is dry garbage. It will go in dry garbage. Fourth one is egg cover. It is wet garbage. It will go in wet garbage. Fifth one is banana peel. So it will go in wet garbage. It will wet garbage. Sixth one is garland. So it will go in wet garbage. Seventh one is plastic bag. So it will go in dry garbage. Eighth one is paper, it will go in dry garbage. And nine one is bottle, so it will go in dry garbage. So वो जो डस्टबिन के उधर नंबर्स आपको वहाँ पे लिखने, जैसे मैंने लिखा है वैसे आपको लिखना है. सो जो फर्स्ट वन है इट विल गो इन वेट गार्बेज, सेकेंड वन इट विल गो इन ड्राई गार्बेज, थर्ड वन इट विल गो इन ड्राई गार्बेज, फोर्थ वन विल गो इन वेट गार्बेज, फिफ्थ वन विल गो इन वेट गार्बेज, सिक्स वन विल गो इन वेट गार्बेज, सेवेंथ वन विल गो इन ड्राई गार्बेज, एट वन विल गो इन ड्राई गार्बेज, एंड नाइन वन विल गो इन ड्राई गार्बेज. सो यू विल कम्प्लीट दिस इन योर ईवीएस कंबाइंड बुक ऑन पेज नंबर 62. नाउ स्टूडेंट्स लेट्स मूव फर्दर. नाउ वी विल सी द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज बॉडी पार्ट्स. सो लाइक आर बॉडी पार्ट्स लाइक हैंड्स, लेग, फेस, आईज, नी, एल्बो एक्सेट्रा. सो विथ हेल्प ऑफ ऑल दिस बॉडी पार्ट्स वी डू अ मूवमेंट, वी डू अ वर्क, वी डू अ एक्शंस. ये बॉडी पार्ट्स हमें एक्शंस, देन मूव, डेली मूव लाइक रनिंग, थ्रोइंग, राइटिंग, पीकिंग, ये करने के लिए हमें हमारे बॉडी पार्ट्स यूज होते हैं, इस्तेमाल करने पड़ते. सो आर हैंड्स, लेग एंड फेस कैन बी मूव इन मेनी वेज वाइल वर्किंग एंड प्लेइंग. द कॉमन बॉडी मूवमेंट ऑफ आर डे टू डे लाइफ आर वॉकिंग, पीकिंग, कीकिंग, स्कीपिंग, थ्रोइंग, रन एंड राइटिंग. सो डेली हम हमारे बॉडी पार्ट का यूज़ करते हैं. तो कैसे यूज़ करते हैं, चलने के लिए, दौड़ने के लिए, बातें करने के लिए, कुछ काम करने के लिए हाथों का इस्तेमाल. सो वी यूज़ आर बॉडी पार्ट डेली. नाउ स्टूडेंट्स हियर द फोर पिक्चर्स आर गिवन. इन फर्स्ट पिक्चर यू कैन सी द बॉय इज थ्रोइंग द बॉल, सो ही इज़ यूजिंग हिज हैंड. तो यहाँ पे उसने अपने बॉडी पार्ट का इस्तेमाल किया है हैंड का. सेकेंड पिक्चर द बॉय इज वॉकिंग, सो ही इज यूजिंग हिज लेग, सो यहाँ पे उसने अपने पैरों का इस्तेमाल किया है. थर्ड पिक्चर बॉय इज कीपिंग अ थिंग ऑन टेबल, सो ही इज यूजिंग अ हैंड. And in fourth picture, the boy is picking up the box. So here he is bending down. He is putting his hand on that bucket to pick it up. So here he is using his body part. Now students, here the activity is given. So that is, I am a part of your body. I help you perform your daily movements. Read the sentence below and state who am I. So yahan pe aapko jo sentence diya hai wo pura karna hai. I help you run the race quickly. रनिंग रेस के लिए आपको कौन सा बॉडी पार्ट यूज होता है, सो लेग्स. सो यू विल राइट लेग्स, एल यू जी एस, लेग्स. देन सेकेंड वन, आई हेल्प यू पिकिंग अप हैवी ऑब्जेक्ट. हैवी ऑब्जेक्ट पिक करने के लिए कौन सा बॉडी पार्ट यूज करते हैं, हैंड्स. सो यू विल राइट हैंड्स, एच ए एन डी एस, हैंड्स. आई हेल्प यू थ्रो वाइल प्लेइंग क्रिकेट. बॉल थ्रो करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, हैंड्स. सो यू विल राइट एच ए एन डी एस, हैंड्स. सो स्टूडेंट्स आई होप यू हैव अंडरस्टूड टूडेज लेक्चर. सो In today's lecture, we have saw about cleanliness and body parts. So let us recap what we have learned in today's lecture. In today's lecture, we have saw cleanliness, where we have saw cleaning surrounding help us to lead a good and healthy life. Keeping school and house clean is a very good habit. Then we have saw four picture and we have discussed on it. That was my school surrounding, my house surrounding, cleanliness of toilet and cleanliness of hand. Then we have done an activity where we have put a right to Mr. Right and wrong to Mr. Wrong. So throwing garbage in the bin is right. Then cutting nail to remove dirt is right. Use soap to clean house, clean your body, it's right. Brush teeth twice a day is right.
Then wrong is put finger into the nose to remove that, it's wrong. Eat food with dirty hand, it's wrong. Do not wash your hands before and after food, it's wrong. Then we have circled the correct word, that was change your underclothes every day, trim your nails every week, wash your hands after using the toilet, wear clean clothes daily, throw garbage in dustbin. Then we have complete the word of the things using the clean your house. So dustpan, D-U-S-T, dust, P-A-N, pan, broom, B-R-W-M, broom, dusting cloth, D-U-S-T-I-N-G, dusting, C-L-O-T-H, clothes, mop, M-O-P, mop. Then we have observed the picture given and we have wrote the number to wet garbage and dry garbage. So first apple is wet garbage, glass bottle is dry garbage, can is dry garbage, then egg peel is wet, banana peel is wet, garland is wet, then plastic bags are dry, paper is dry and plastic bottle is dry. Then we have saw the body part where we have saw our hands, legs and face can be moved in many ways while working and playing. The common body movement of a day-to-day life are walking, peeking, kicking, skipping, throwing, running and riding. So here we have saw every day we use our body part. Roj hum din mein hamare body part ka use karte hai. Chalne ke liye, daudne ke liye, uthane ke liye, rakhne ke liye. Then we have completed the given activity, that was I help you run the race quickly, it's a leg. I help you to pick up heavy object, it's a hand. I help you to throw while playing cricket, it's a hand. So students, I hope you have understood today's lecture. So students, it's a homework time. So the homework is, you will complete your EVS combined book page number 61. आप अपनी EVS combined book का page number 61 complete करने वाले हो. उसके बाद आप अपनी EVS combined book का page number 62 complete करने वाले हो. ये दो page complete करने के बाद आपको इसका photo खींचना है और आपको मुझे भेजना है. So after completing these two page, you will remove the photo and you will send it to me. So these two page are your homework. So you will complete and send it to me. So students, I hope you have understood it. So thank you.